Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. काय दुनिया में बात है फिर भैया हो जाएंगे अम्मा आप कोई तो मैं चिल्ला भी नहीं Enemy down. पक्का बताइए अरे हाँ गई तो बात है ना गड़बड़ बताइए का बोला हम एकदम बढ़िया उतर ही लिए बढ़िया तो एकदम धीरे धीरे तो गाड़ी आवाज खुद लाइव में जल्दी आना लड़का बैग यहाँ बहुत है लड़का बैग से टायर ले लें तो जाएंगे जाएंगे हाँ 10-15 मिनट 11 बजे 11 बजे मालिक से पूछा मालिक जाना था 11 बजे बाजार संडे मालिक से पूछ लेता ना क्या बताइए चेक करना है अरे हमारा लंबी बंदूक है यार ले लो क्या बोलूं एमजी का काप रहा हो कौन एमजी का हाँ कितना है यार मैं चलाओ थे काम पे
अरे आवाज रुका है। कहीं देखो तुम मेरा गाड़ी में से गाड़ी ना नहीं गाड़ी आ रहा है। है। वही कहाँ तू लड़ो कहाँ है कहीं खाना जवान आगे यहाँ देखा था मरा वाला भाई हम। अरे वो स्टेडियम पबजी अरे का आगे है। नहीं रुका है। अब करी तू चला हाँ, तू लगा। हाँ, यही तो। अरे निकल के वो लंबा लगा ना वो दोनों में बैठा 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 दी तू ले चली गई इससे भी बुला ले तुम ना काय करे हम वो आ रहा है गाड़ी पूरा मर जाए मेरे बहुत देर कहाँ ड्रम ड्रिल में लगा ना तो मिलते हो कहूँ गजब है मतलब कहाँ गई रोज दे जाते तू चला मर जब तो इधर का करा यही गाड़ी बात ये खेल रहे हैं क्या मत लगा क्या साल आ जाए पूरा है रहे तो जब मुझे कुछ पीना चाहिए ये लोग Enemy!
गुफा में तू है का? Enemy down. गुफा में लगा है। गुफा में तू है ना? नहीं नहीं हाँ। हम कर रहे थे टमाटर प्रोडक्ट की शुरुआत। अरे गुफा लगा तो ये था हम देखा तो अरे गुफा में लगा है। यहाँ देखो। तुम परा कर दो। मैं देखा था का? तुम यहाँ पे कितनी चीज़ है? चोरा ले ली पहले भी था पीछे। हाँ तुम लग रही है सोना है। तुम लग रही है सोना एक लाइट आ। अरे गुफा में लगा तो Enemy down. कर भाई यार यार। तो मार भी नहीं कर रही चलो किसी। देखा था तानी ऊपर उठे जाता है। जाता दूध दूध ऐसा का? अरे फिर दो गरम में सही है। हाँ हाँ नेट से निकल। तुमने ही रख दिया। हाँ जा अब तो मत दिया। तुमने तो दूसरा आई है। नहीं तो नहीं लाइए देख सकते हैं। तुमने तो नमस्ते। नहीं आज उन्होंने सुन जो भी इधर आप बात प्लेयर प्लेयर आस्था फंसा हाँ इतना जाना कि आस्था फंसो तो लगमा रही है मर्दवा तुम मर जीवा जाते के लिए तो हम लड़ने तेरे हाथ पर थी तू जाते तो गुस्सा कर रहे तुम हमें पील दिया इतना तू मुझे बोल Enemy. Enemy down. नहीं पे बात कर मर्दवा हाँ तक चली नहीं होती। नहीं भी लोग ना बोलो हो बात नीचे मन हो है कंटेनर बोल नहीं बोल ये मैं ये पता पहले वो फेंक तू तुमने तो मार ना दे। ठीक है पढ़िया यार तू हल्दी देबे तब न लड़ नहीं थे लास्ट सर वो चले दिया है। जब मतलब तू कर निकल यहां से टाटा टाटा मत चला देंगे घर में घुसरा देगी काम जो नागल कर गई मर जावे ए घर बराबर देखला कहां मारो कुत्ते Enemy. ना आओ सुत के हो Subscribe now अरे तो वही press रहबा the कर bell गल्ला icon. कौन सुतल कर भंज कहीं